51,000 में 24 सामान, 61,000 में 25, 71 में 26। ठीक है। अगर बजट का इश्यू नहीं है तो 81,000 में 31 भी है, 91,000 में 32 और 1 लाख रुपए में 33 सामान। 33 सामान। ये देखो शादी का पूरा ही कंप्लीट सेटअप कर पूरा दिया आपने। कंप्लीट 10 साल वारंटी में अपना फ्रिज आ जाता है जो कि ठीक है। ब्रांड न्यू होता है। सारा माल कोई ऐसा नहीं है कि लॉट का माल है। ये मैट्रेस आ जाते हैं डॉक्टर ऑर्थो के, ये देखो जी, 2 साल वारंटी के साथ। बिल्कुल बहुत ही बढ़िया चीज है। हेलो दोस्तों, तो आज मैं आ चुका हूँ रॉयल इंडिया कंपनी में, जो कि बुराड़ी में स्थित है। ये देख सकते हैं, यहाँ पे एड्रेस लिखा हुआ है, मेन रोड नत्थूपुरा, नियर बस स्टैंड, बुराड़ी, दिल्ली में। यहाँ पे आपको कॉम्बो में फर्नीचर्स मिलते हैं, शादी का पूरा कंप्लीट सामान मिलता है, अलग अलग बजट में। जो भी आपका बजट है सारा कुछ इसमें आपका कंप्लीट रहने वाला है। तो आज जो है वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि बहुत अच्छे अच्छे पैकेजेस में लेके आया हूँ। यहाँ पे हमारे साथ भैया है। भैया बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। थैंक यू भैया। भैया क्या पैकेज लाए हो इस बार? भैया हमारी कंपनी लेकर आई है 61,000 में पूरे 25 सामान। अच्छा जी। मात्र 61,000 में, वो भी अगर किसी के पास नहीं है तो वो फाइनेंस सुविधा भी उपलब्ध है। उसके साथ साथ ऑल ओवर इंडिया किराया भी फ्री है, 100 किलोमीटर तक फ्री है। उसके आगे अगर किसी को लेकर जाना है हाँ। तो वहां का जो भी भाड़ा बनता है उसका आधा लगेगा, यानी 50% फ्री। ठीक है भैया, अगर मान लो किसी पे 61,000 रुपए नहीं है, कम बजट है, उसके लिए क्या करने वाले हो? भैया उसके लिए सबसे बड़ी बात तो ये है, मेरे पास 51,000 में भी 24 सामान है। ठीक है। उसके साथ साथ बिल्कुल बजट नहीं है तो 25,000 में 21 सामान है। क्या बात है, 25,000 में 21 सामान? बिल्कुल सर, सारा कुछ गारंटी वारंटी में है। ऐसा नहीं है 25,000 में 21 सामान दे रहा हूँ, कूड़ा दे रहा हूँ। जैसे आजकल लोग, आपने देखा होगा ट्रेंड, 25,000 में 5 सामान दे रहे हैं। हाँ जी। मैं 25,000 में 21 सामान दे रहा हूँ, वो भी रॉयल इंडिया कंपनी। ठीक है। ये आप दिखा सकते हैं, रॉयल इंडिया कंपनी जो सिर्फ और सिर्फ कॉम्बो ही लाती है और आए दिन ऑफर निकालती रहती है नए से नए। ठीक है जी। 25,000 में 21 सामान, 31,000 में 21 सामान। बात करें 25 में 21 और 21 में 31, तो हाँ ये जी। अपना इसमें छत का पंखा बढ़ जाता है, ड्रेसिंग टेबल आ जाती है, रजाई आ जाती है, मिक्सर ग्राइंडर आ जाती है, रूम हीटर आ जाता है। आगे सर्दियां आ रही हैं, हाँ जी, हाँ जी, हाँ इसी जी। तरह से ये आपका डिनर सेट भी आ जाता है 40 बर्तन का। ये चीजें इसमें एक्स्ट्रा हो जाती हैं। ठीक है। इसी तरह से बात करें, मेरे पास पैकेज रहते हैं 51,000 में 24 सामान, 61,000 में 25, 71 में 26। ठीक है। अगर बजट का इश्यू नहीं है तो 81,000 में 31 भी है, 91,000 में 32 और 1 लाख रुपए में 33 सामान। 33 सामान। ये देखो शादी का पूरा ही कंप्लीट सेटअप कर पूरा दिया आपने। कंप्लीट सामान देता हूँ। बात करें अगर 1 लाख वाले पैकेज की, तो ये आप दिखा सकते हैं, महाराजा बेड लगा हुआ मेरे पास, अच्छा। जो कि मार्केट में रहता है 25 से 30,000 रुपए का। हाँ जी। मेरे पास मात्र 10,000 रुपए का है पैकेज के अंदर। अच्छा जी, इसी तरह से 10 साल वारंटी में अपना फ्रिज आ जाता है जो कि ठीक है। ब्रांड न्यू होता है। सारा माल कोई ऐसा नहीं है कि लॉट का माल है, सारा ब्रांड न्यू सील पैक माल रखा है। अभी आपको मैन्युफैक्चरिंग भी दिखाऊंगा इसकी। ठीक है। ये अपनी कैलविनेटर, एलिरा, टीसीएल, वोल्टास, बर्पूल सारी वॉशिंग मशीन आ जाती है जो कि 5 साल वारंटी के साथ रहती है। अलग अलग कंपनी भी होती है उसमें? अलग अलग कंपनी भी होती है। कस्टमर कस्टमाइज करना चाहते हैं वो भी हो जाता है। 61,000 में 5 सीट सोफा है, वो कहते हैं मेरे को 7 सीटर चाहिए, हाँ जी। तो ये भी कस्टमाइज हो जाता है। ठीक है जी, अगर बात करें, ये इसी तरह से मेरे पास सेंटर टेबल भी आ जाती है। ठीक है। ये मैं आपको दिखाता हूँ एक बार। सेंटर टेबल भी आपको इसके साथ मिलने वाली है, ये देख सकते हो इस बिल्कुल तरीके सर, से। वो भी गिलास के साथ। ये गिलास है, ये देखो, ये ग्लास है, टॉप ऊपर पे बढ़िया- गिलास है। हाँ। ये देखिए, ये अपनी कैलविनेटर सारा नया माल है। ये बिल्कुल। दिखाइए 5 5 स्टार। स्टार वाला माल मिलेगा। हाँ जी। ऐसा नहीं है कि कुछ भी सस्ता सा डाल रखा हो, बहुत ही बिल्कुल। बढ़िया कंप्लीट देंगे। ये देखो ये जी। दिखाइए मैन्युफैक्चरिंग डेट, मंथ एंड ईयर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग मई मई 2023 की सारा मैन्युफैक्चरिंग है। ब्रांड न्यू माल है। ये अपने 2 मैट्रेस आ जाते हैं जो कि नीलकमल के नीलकमल होते हैं, में 1 साल की ओरिजिनल एकदम। वारंटी के साथ। क्या बात है। और ये सब बिल्कुल। होम सर्विस के साथ में मिलेगा भाई साहब, मतलब कंपनी की वारंटी। बिल्कुल सर, कंपनी की वारंटी है। घर बैठे ऑल ओवर इंडिया, छोटे से छोटा गांव, बड़े से बड़ा शहर, घर हाँ। बैठे सर्विस मिलेगी। इंडिया में कहीं भी मंगवा लो, कोई इंडिया दिक्कत में वाली ऑल बात ओवर नहीं। इंडिया कहीं भी। हाँ जी। इसी तरह से ये अपनी अलमारी आ जाती है, ये आप ये दिखा देखो। सकते हैं। हाँ हाँ। इसे हम बोलते हैं मारुति वाला लॉक, जिसमें अच्छा। चाबी भी मारुति वाली ही दे रखी बिल्कुल, है। मारुति 800 की जैसे चाबी होती जी, है जी, वैसे जी। आपको मिलेगा, और बहुत ही अच्छी क्वालिटी में मिलने वाला है। ये देखो जी, जी। बहुत बढ़िया। इसके साथ में मिरर वगैरह सब कुछ है। बिल्कुल है जी। ये अपने 6 इंची के मैट्रेस आ जाते हैं डॉक्टर ऑर्थो के, ये देखो जी, 2 साल वारंटी के साथ। बिल्कुल बहुत ही बढ़िया चीज है। ये अपना एक कूलर आ जाता है जिसे हम टावर बोलते हैं। ठीक है। ये ड्रेसिंग टेबल आ जाती है, ठीक है। जिसका जैसे घर में जगह वैसा साइज। अच्छा, इसमें भी कस्टमाइज करा सकते हैं? सब कुछ हो सकता है सर। ठीक है। ये अपने 2 तकिया आ जाते हैं, ये कुशन आ जाते हैं सोफे के लिए। ठीक है। ये अपना 5 सीट सोफा, ये लेदर राइट में आ जाता है। ये हमारे बेड के डिजाइन लगे हुए हैं, ये आप ठीक है। दिखा सकते हैं। ये देखो, बेड के डिजाइन बहुत है। अच्छा भैया, इसमें एक अपने ये से अभी सेलेक्ट हमने, कर सकते हैं? हाँ बिल्कुल कर सकते हैं भैया। कस्टमर ही कस्टमाइज करेंगे, उन्हीं की पसंद, डिजाइन सब कुछ उन्हीं का रहने वाला है। क्या हमारा बात है। कुछ नहीं है। हमारा सिर्फ यह है कि 61,000 में हम
25 सामान बिल्कुल, देंगे। इसमें आप कंपनी चेंज करा लो, कलर चेंज करा लो, बिल्कुल सारी बिल्कुल, चीजें हो जाएंगी, कोई दिक्कत सारा नहीं है। कुछ हो जाएगा। ठीक है, जी। ये देखो इस तरीके से बहुत सी चीजें आपको मिलने वाली हैं। जी भैया। अगर बात करें होम अप्लायंसेस की, हाँ हाँ, तो होम अप्लायंसेस में आपको मेरे पास सिलाई मशीन आ जाएगी। ये देखो जी, ठीक सिलाई है ना, मशीन भी ये मिलने वाली है अपनी आपको। बैग शीट आई, बैग दे रहा हूँ तो बैग शीट तो जरूरी है। बिल्कुल सही बात है भैया। बिल्कुल सर। ये देखो, इधर अपना ये वॉच आ जाती है दीवार की। अच्छा जी। हॉटपॉट आ जाता है। ठीक है, ये अपना हैंड जूसर आ जाता है। ये हैंड जूसर भी आ जी। जाएगा। ये पानी की रॉड आ जाती है, प्रेस आ जाती है 1 साल की गारंटी के साथ। अच्छा बिल्कुल। ठीक है। ये ऑटोमेटिक चूल्हा आ जाता है। 51 बर्तन का स्टील का डिनर सेट आ जाता स्टील है। वाला आएगा क्या? बिल्कुल सर, 51 बर्तन के साथ आएगा। क्या बात है। एक ये डिनर सेट आता है मेरे पास फाइबर का 40 पीस के साथ। डिजाइन है। ये आप देख सकते हैं, सबके अलग अलग डिजाइन है। ऐसा नहीं है कि एक ही माल उठा रखा है जी लॉट का। जी ठीक है। सबका कलर डिजाइन अलग मिलेगा। ये ये देखो, अपना प्रेशर कुकर आ जाएगा। रिलायंस का आएगा वो भी हाँ जी, देखो। एक होम थिएटर आएगा। ठीक है। जूसर मिक्सर ग्राइंडर भी है और मिक्सर ग्राइंडर भी है। अच्छा महाराजा का आपको मिल जाएगा, टी सेट मिल जाएगा, ठीक है। वाटर कूलर, बाथरूम सेट, कंबल, सब कुछ आपको एक ही छत के नीचे मिलने वाला है। अपने यहाँ पर आए, पैसे नहीं है, खाली डॉक्यूमेंट लेकर आ जाएं, फाइनेंस कराएं, ट्रक लोड करें और अब लेकर जाएं। क्या बात है, इंडिया में कहीं भी। बाकी आप कह रहे थे 100 किलोमीटर तक फ्री डिलीवरी भी है, ऐसा हाँ कुछ? सर, 100 किलोमीटर तक डिलीवरी फ्री है। उसके आगे कहीं भी लेकर जाएंगे तो आधा देना होगा। और ये ऑफर 10 नवंबर तक सीमित है। 10 नवंबर के बाद कोई भी आता है तो ये ऑफर खत्म हो चुका अच्छा, होगा। पहले बुकिंग करवा सकते हैं क्या भैया? बिल्कुल भैया, बुकिंग चालू है मेरे पास। लोग मार्च की बुकिंग करा रहे हैं किराया फ्री के चक्कर में। अच्छा जी। मेरे पास, हाँ जी, अगर आप कहें तो मैं आपको दिखा भी सकता हूँ कैमरे में। ये देखो जी, इस तरीके से ये बुकिंग चालू है, आप करवा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली। ये देखो जी, इस तरीके से बुकिंग सबकी स्टार्ट है। आपको बस काम करना है ये कि फोन करके टोकन मनी डाल के आप जो है बुकिंग करवा सकते हैं। ये देखो बिल्कुल जी, बिल्कुल। ठीक है। और इसमें भैया ने लिख भी रखा है कि ये देखो ये फ्री है। 93 किलोमीटर तक रेंट फ्री। हाँ जी, ऐसा नहीं है जो बोला है वो होता है भैया। बिल्कुल। ये देखो, इसमें किराया फ्री लिखा हुआ है यहाँ हाँ पे। जी, किराया फ्री लिखा हुआ है। ठीक है जी। ये देखो जी, इस तरीके से आप बुकिंग वगैरह करवा सकते हैं, सारी जी। चीजें आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इंडिया में कहीं भी हैं, अभी आपको फोन करना है स्क्रीन वाले नंबर पे, जो नंबर दिया गया है उस पर व्हाट्सअप करके आप ये पैम्पलेट की फोटो वगैरह सब कुछ ही मंगवा सकते हैं यहाँ पे। जी भैया। हम लोग होम डिलीवरी नहीं करते हैं भैया, दुकान पे आना अनिवार्य है। यहाँ पर आए, कलर डिजाइन क्वालिटी चेक करें और लेकर जाएं। आना पड़ेगा कि मतलब आना जो भी पड़ेगा। सिलेक्शन है वो करके जाओ, उसके बाद जो बिल्कुल। है घर पे पहुंच जाएगा माल। बहुत जरूरी है। ठीक है भैया, एक चीज ये बताओ कि आना कैसे है यहाँ पे? सर, किसी भी यहाँ के लिए तो बहुत अच्छी सुविधा है। दिल्ली एनसीआर में आप कहीं से भी बहुत इजीली आपको बस मिल जाएगी, नथुपुरा मेन बस स्टैंड के लिए। अच्छा हाँ जी। और अगर बात करें मेट्रो की, तो नियर बाई मेट्रो मेरे यहाँ पड़ता है विश्वविद्यालय। अच्छा। विश्वविद्यालय मेट्रो स्टेशन है, वहां से आप बाहर निकले, मेट्रो की आपको इजी एसी बस मिलेगी, ठीक है। जो आपको सीधा मेरी शॉप के आगे उतारेगी। क्या बात है। बाकी जो है, अगर आप अपना व्हीकल भी लेके आते हैं तो पार्किंग वार्किंग की सब व्यवस्था है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बस आपको एक काम करना है। क्या काम करना यहाँ है? मास्क जो भी स्क्रीन है पे यार। नंबर दिया गया है ना, उस पर कॉल करके अपना ऑर्डर बुक करा सकते हैं। बाकी जो इस वीडियो पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिए। अगर आप रील में ये चीज देख रहे हैं तो हमारे इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर लीजिए। इस तरीके की वीडियोस, इस तरीके की रील्स मैं आप लोगों के लिए लेके आता रहता हूँ। तो ऐसी एक और वीडियो में मैं आपसे मिलूंगा, तब तक के लिए धन्यवाद।